नमस्कार। अभी मैं खड़ा हुआ था गलगो नदी में। पन्ना जिले की गनौर तहसील के अंतर्गत पड़ने वाली गलगो नदी में भारी बारिश होने से गलगो नदी ने एक विकराल रूप धारण कर लिया है। इस नदी के आसपास जो ग्रामीण क्षेत्र लगे हुए हैं, जहां पर छोटे छोटे पुल बंधे हुए हैं, उनका रास्ता जाम हो चुका है और नदी ने इतना विकराल रूप धारण कर लिया है कि मैं आपको दिखाने वाला हूँ। कैमरामैन से आग्रह करूंगा एक बार इस नदी को दिखा दो। मेरे पीछे जो आप देख रहे हैं गलगो नदी है।